तो हेलो गाइज, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। गाइज Redmi Note 10 के अंदर 13.0.2.0 का अपडेट आया और गाइज अपडेट नहीं आया, ये एक इशू का दोस्तों पूरी तरीके से भरा हुआ बैग मिला दोस्तों। इसके बाद एक नया इशू आ चुका है। जी हाँ गाइज, आप लोग यदि यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं उस टाइम और गाइज आप यदि गाने सुन रहे हैं तो उस टाइम गाइज आपके जो फ़ोन की वॉइस है वो गाइज एकदम से स्लो हो रही है और गाइज वॉइस के अंदर पूरी तरीके से वॉइस एकदम ख़राब आ रही, कभी कभी बीच में वॉइस आ ही नहीं रही, कभी अपने आप स्लो हो जाती है, कभी अपने आप अप हो जाती है। तो गैज ये प्रॉब्लम इस अपडेट के बाद होने लगी है। तो गैज बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि इसका कोई सोल्यूशन वगैरह है या फिर नहीं। तो गैज आपको मैं इस वीडियो के अंदर देने वाला पूरी जानकारी, वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही नई अपडेट्स देखने को मिलती रहे। सबसे पहली बात तो ये है कि गाइज ये जो अपडेट है, ये अपडेट के अंदर गाइज इतनी सारी प्रॉब्लम्स है और गाइज अभी साउंड प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है क्योंकि आप लोगों के कमेंट है वो और ज़्यादा आने तेज हो चुके हैं। तो गाइज इस कारण से मैं ये वीडियो इसके ऊपर बना रहा हूँ। तो गाइज साउंड प्रॉब्लम थोड़ी बहुत आई थी 12.5 के अंदर, 12.5.15.0 के अंदर आई थी और गाइज उस अपडेट के अंदर थोड़ी बहुत साउंड प्रॉब्लम थी। लेकिन गाइज एमओवी 13 के अंदर तो इन्होंने हद ही पार कर दी है, पूरी तरीके से दोस्तों प्रॉब्लम को यहाँ पर बढ़ा चढ़ा कर हमें दिया है। तो गाइज ये जो प्रॉब्लम वो सोल्व कैसे होगी? तो गाइज ये प्रॉब्लम सोल्व होगी जब आपको कोई स्टेबल अपडेट जिसके अंदर गाइज पूरी तरीके से ये प्रॉब्लम सोल्व की होंगी उसके अंदर ही सोल्व होगी गाइज। इसका गाइज कोई तरीका यानी गाइज कोई ऐसा यहाँ पर सॉल्यूशन नहीं है जिसकी वजह से आप अपनी इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकें। हाँ गाइज एक थोड़ी बहुत बात मैं आपको बता देता हूँ। जैसे गाइज आपका फ़ोन ऐसे करता है तो उस टाइम आपको एक काम करना है, आपको फ़ोन को एक बार रिबूट कर लेना है। हाँ, रिबूट करने से गाइज थोड़ा बहुत यहाँ पर कोई फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन गाइज इसका कोई सोल्यूशन वैसे वगैरह नहीं है क्योंकि जो प्रॉब्लम अपडेट के थ्रू आती है उसका गाइज कोई सोल्यूशन वैसे नहीं होता है। लेकिन गाइज हम तो कोई यहाँ पर मान लीजिए हमने कोई आपको सेटिंग बताई तो गाइज उस सेटिंग को यूज़ करके हम लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं। गाइज इसको लेकर कोई इसी भी तरह कोई जानकारी नहीं है। लेकिन गाइज यहाँ पर जैसे ही आपके फ़ोन के अंदर साउंड प्रॉब्लम आई तो आप एक काम करना, आपके फ़ोन को रिबूट कर लेना और गाइज ये साउंड प्रॉब्लम अपडेट के थ्रू आई है और इसको गाइज स्टेबल अपडेट के थ्रू ही कम किया जा सकता है। अभी गाइज नेक्स्ट यहाँ पर अपडेट आते हैं तो गाइज उन अपडेट के अंदर इस प्रॉब्लम को ये सॉल्व करेंगे या फिर नहीं, इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे। गाइज आपको बता दूं कि जब अपडेट के अंदर इसके अंदर हीटिंग इशू आया था तो गाइज उसको अभी तक इन्होंने यहाँ पर जो फिक्स नहीं किया और गाइज जैसे ये प्रॉब्लम आई है साउंड की वो गाइज यदि ये फिक्स नहीं करते हैं तो फिर गाइज हमें तो इसको साथ में रखना पड़ेगा। गाइज इसका कोई और सॉल्यूशन वगैरह हुआ तो मैं आपको ज़रूर से बताऊंगा। और गाइज आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी मैं इसकी कोई जानकारी सही नई सामने आएगी या फिर गाइज कोई नई जानकारी या फिर नई अपडेट आएगी तो उसको मैं डाल दूंगा। तो आप जाकर दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू दोस्तों।